ईमान प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। ईमान कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। ईमान प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। ईमान जी कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दिल और मैं लेकर आया हूँ ईमान नाम की रिंगटोन। ईमान आपको रिंगटोन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी ईमान नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा।